हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू कॉलेज प्रोजेक्ट। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको आईओटी बेस्ड प्रीपेड इलेक्ट्रिसिटी मीटर विथ होम ऑटोमेशन के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन होता है वो पोस्टपेड टाइप का होता है, क्योंकि दोस्तों मंथ के एंड में इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट से कोई वर्कर आता है और यूनिट्स की रीडिंग नोट करके ले जाता है और उसी के अकॉर्डिंग बिल जनरेट होता है और हमारे एड्रेस पे आता है और फिर मंथ के एंड में हम उस बिल को जमा करवा देते हैं। लेकिन दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के माध्यम से हम हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका प्रीपेड रिचार्ज करवा सकते हैं, ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से हम अपने मोबाइल में या फिर डिश टीवी में रिचार्ज करवाते हैं, जिसमें हम पहले रिचार्ज करवाते हैं और उसके अकॉर्डिंग हमें वैलिडिटी और डेटा मिल जाता है। ठीक उसी प्रकार से हम इलेक्ट्रिसिटी का भी रिचार्ज करवा सकते हैं। और साथ ही दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में होम ऑटोमेशन का फीचर भी है, जिसके कारण हम डिवाइसेज को मोबाइल से कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों, इसमें एंटी थेफ्ट सिस्टम भी लगाया गया है, जिसके कारण अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी की चोरी करता है तो उसका नोटिफिकेशन भी डिपार्टमेंट को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज के इस वीडियो में कि आखिर ये प्रोजेक्ट वर्क कैसे करता है। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को पावर ऑन करने पर एलसीडी के ऊपर आईओटी बेस्ड पावर मीटर लिखा आता है और कुछ ही सेकंड बाद ये वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है। वाईफाई से कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर यूनिट रीडिंग और अमाउंट लिखा आता है। और दोस्तों, आप देख सकते हो कि इसमें यूनिट की रीडिंग जो है इंक्रीज हो रही है और उसी के साथ साथ जो अमाउंट है वो डिक्रीज हो रहा है। अब हम इस पूरे प्रोजेक्ट को मोबाइल के माध्यम से कंट्रोल करके देखते हैं। तो दोस्तों, अब हम ऐप के माध्यम से इन अप्लायंसेज को स्विच ऑन या स्विच ऑफ भी कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर बैलेंस जो है 0.9 दिखा रहा है और हमारी एलसीडी पर भी लो बैलेंस का नोटिफिकेशन आ गया। तो सबसे पहले हमें मीटर में रिचार्ज करवाना होगा। तो रिचार्ज के लिए मैं एक दूसरा मोबाइल यूज में लेता हूँ। इसमें एक दूसरी ऐप खुली हुई है जिसके माध्यम से हम किसी भी अमाउंट का रिचार्ज करवा सकते हैं। दोस्तों, ये जो ऐप है इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के लिए है। जब भी हम रिचार्ज करने के लिए कोई रिक्वेस्ट भेजेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट उस अमाउंट को प्रोसेस करके उसके अकॉर्डिंग रिचार्ज कर देगा और वही अमाउंट हमारे डिस्प्ले पे भी शो हो जाएगा। तो दोस्तों, अभी इसमें 50 रुपये का रिचार्ज करवाया गया है और अब हम इसकी फिर से टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों, हम यूजर के लिए डिजाइन इस ऐप के माध्यम से सारी अप्लायंसेज को कंट्रोल कर रहे हैं। अब दोस्तों, ये जो ऐप है ये यूजर के लिए डिजाइन की गई है और इस ऐप के माध्यम से यूजर लाइट्स को ऑन या ऑफ कर सकता है और साथ ही यूजर को अमाउंट के साथ साथ यूनिट्स भी शो होते रहेंगे। दोस्तों, यहाँ पर हमने मीटर के ऊपर एक बटन लगाया है जिसके माध्यम से हम यूनिट रीडिंग को सिमुलेट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यूनिट रीडिंग इंक्रीज होने में काफी समय लगता है, इसलिए हमने ये बटन लगाया है। तो जब भी हम इस बटन को प्रेस करते हैं यहाँ पर 0.1 यूनिट इंक्रीज हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, मीटर के ऊपर एक एलडीआर सेंसर लगाया गया है जो मीटर से यूनिट की रीडिंग को रीड करता है और कंट्रोलिंग यूनिट के पास भेजता है। और दोस्तों, जैसे ही रिचार्ज अमाउंट 1 रुपये से कम होता है, यहाँ पर एलसीडी के ऊपर जीरो बैलेंस का नोटिफिकेशन शो हो जाता है और फिर से हम दूसरे मोबाइल के माध्यम से रिचार्ज करके देखते हैं। तो यहाँ पर हमने इस बार 1000 का रिचार्ज किया है। इसके अलावा दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में एंटी थेफ्ट का मैकेनिज्म भी है। दोस्तों, जब भी कोई इस मीटर को खोलने की कोशिश करेगा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के पास एक नोटिफिकेशन आएगा जो कि ऐप के माध्यम से मॉनिटर किया जा सकता है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं ये प्रोजेक्ट कैसे वर्क करता है। यहाँ पर एक इलेक्ट्रिसिटी मीटर यूज में लिया गया है। दोस्तों, एक नॉर्मल सब मीटर है जो कि हमारे घरों में लगाया जाता है, ठीक उसी प्रकार का एक मीटर है। इस मीटर के ऊपर हमने एक एलडीआर सेंसर लगाया है जो कि मीटर के ऊपर लगाई गई एलईडी के माध्यम से सिग्नल रीड करता है। जैसे ही एलईडी ब्लिंक होती है, ये यूनिट की रीडिंग को 0.1 से इंक्रीज कर देता है। दूसरी तरफ मीटर के अंदर की तरफ हमने एक बटन लगाया है। जब भी कोई इस मीटर को तोड़ने की कोशिश करेगा तो ये बटन रिलीज हो जाएगा और इसका सिग्नल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तक मिल जाएगा। और दोस्तों, ये सेंसर और ये बटन जो है ये मेन जो अपना सर्किट है इससे कनेक्टेड है। इस सर्किट के ऊपर हमने एक मॉड्यूल कनेक्ट किया जो कि है वीमोस D1 मिनी मॉड्यूल। ये वाईफाई मॉड्यूल है और इस मॉड्यूल के माध्यम से ही वायरलेसली डेटा सर्वर को सेंड किया जाता है। इस सर्किट से एक एलसीडी भी कनेक्टेड है जो कि I2C प्रोटोकॉल के माध्यम से कनेक्टेड है। और इस पूरे सर्किट को पावर देने के लिए यहाँ पर एक 12 वोल्ट का एडेप्टर लगाया गया है।
इसके साथ ही सर्किट के ऊपर 4 रिले लगाई गई है। इन रिले के माध्यम से ये चारों होल्डर ट्रिगर होते हैं और इन होल्डर के ऊपर हमने 4 बल्ब कनेक्ट कर रखे हैं जो कि इन रिले के माध्यम से कंट्रोल होते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस प्रोजेक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो इसकी परचेज डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप खुद इस प्रोजेक्ट को बनाना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड भी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। मैं आपके लिए इसी टाइप के वीडियोज़ रेगुलरली लाता रहूँगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।